लहरों के साथ करनी है मस्ती और शरारत, तो चले आइए ऋषिकेश। अगर आप अपनी छुट्टियों को एडवेंचरस बनाना चाहते हैं तो ऋषिकेश एक परफेक्ट ऑप्शन है। यहाँ आप एडवेंचर एक्टिविटीज कर ट्रिप का मजा ले सकते हैं। अगर आप ऋषिकेश जा रहे हैं तो कुछ टिप्स हैं जिन्हें जानना जरूरी है। राफ्टिंग का प्लान बना रहे हैं तो नवंबर से फरवरी और मार्च से जून तक का समय बेहतर है। ये महीने राफ्टिंग के लिए बेहतरीन होते हैं। रिवर राफ्टिंग के लिए ऑनलाइन बुकिंग की जा सकती है। वैसे सबसे अच्छा है ऋषिकेश पहुंचकर एजेंट से संपर्क करें। यह पैकेज थोड़ा सस्ता और अच्छा रहता है। बता दें कि मानसून के सीजन में राफ्टिंग बंद रहती है, तो इस मौसम में भूलकर भी ना जाएं। राफ्टिंग का मजा तो वैसे ग्रुप में ही आता है। इस दौरान लाइफ जैकेट और हेलमेट जरूर पहनें। ड्रेस का फैब्रिक सिंथेटिक होना चाहिए। वैसे टी शर्ट या स्विमिंग वेयर का चुनाव अच्छा रहेगा। गाइड की मौजूदगी में ही राफ्टिंग का मजा लें, जैसा हमने लिया। Thank you for watching this video.